कभी कभी ख्यालों में हम इतने खुश हो जाते हैं कि ख्यालों वाले काल्पनिक जीवन से हकीकत वाले जीवन में आ ही नहीं पाते हैं। बंधुओं, बहुत बहुत स्वागत है आपका कहानियों के सीरीज में। आज 16वीं कहानी टाइपराइटर। वैसे कल की कविता को देखने के लिए और पसंद करने के लिए आप सभी को बहुत बहुत धन्यवाद। और आइए सुनाता हूँ अपनी लिखी कहानी टाइपराइटर। इन दिनों छुट्टियां चल रही थी। पंकज और उसके दोस्त अपने घर आए थे। जिस सोसाइटी में वो सब रहते, उसी सोसाइटी में एक वृद्ध उम्र कोई 70 के आसपास रहते थे। उनका नाम क्या था वो किसी को पता नहीं, पर सब उन्हें टाइपराइटर अंकल कहते थे। अब ऐसा क्यों? इसके पीछे भी एक कहानी है। टाइपराइटर अंकल की एक खास बात थी। उनका फ्लैट का दरवाज़ा हमेशा खुला रहता था। जो चाहे जब चाहे बिना रोक टोक के उनका सामान इस्तेमाल कर सकता है। सोसाइटी में किसी को भी कोई भी चीज़ की ज़रूरत होती और अगर वो सामान उनके पास है, वो बेधड़क जाते, इस्तेमाल करते और उसके बाद जहाँ से वो लिए होते वापस वहीं रख देते। सिवाय एक चीज़ के, उनके पास एक टाइपराइटर था। और मजाल है कोई उसे मांग ले या छू दे। वो टाइपराइटर को अपनी जान से भी ज़्यादा प्रेम करते थे। उनका कहना था, तुम्हें जो चाहिए ले लो, इस्तेमाल के बाद नहीं लौटाना मत दो। पर ये टाइपराइटर का जिक्र अगर कोई कर दे तो बस उसे मार ही नहीं पड़ती थी। अब ऐसा वो करते क्यों थे, इसके पीछे भी एक कहानी है। अब यह कहानी सच है या झूठ पता नहीं, शायद सच भी हो सकता है या बस अफवाह। बात उस समय की, टाइपराइटर अंकल अभी 26 के ही थे और उन्हें एक प्रिंटिंग प्रेस में जॉब मिल रही थी। बस कंडीशन ही था, एक बेहतर क्वालिफिकेशन के साथ साथ आपके पास टाइपराइटर भी होना जरूरी है। पिताजी के गुजरने के बाद खर्च के लिए आमद बहुत जरूरी था और इससे बेहतर कोई काम मिलना भी बहुत मुश्किल था। इंटरव्यू वाले दिन उनका जन्मदिन था और इस बात की खबर उनके सबसे करीबी मित्र को लगी कि उसके दोस्त को एक टाइपराइटर की ज़रूरत है। सुधीर बतौर उपहार एक टाइपराइटर खरीदा और उसे देने के लिए अपने दोस्त के घर निकल गया। वो बहुत ही उत्सुक था। यूँ तो अभी रास्ते में ही था, पर ख्यालों में अपने दोस्त के सामने खड़ा था। टाइपराइटर को देखकर उसका दोस्त बहुत खुश हो रहा है, इतना खुश कि कूदकर दोनों एक दूसरे के गले लग गए। कभी कभी ख्यालों में हम इतने खुश हो जाते हैं कि ख्यालों वाले काल्पनिक जीवन से हकीकत वाले जीवन में आ ही नहीं पाते। कुछ ऐसा ही सुधीर के साथ हुआ। टाइपराइटर, मित्र और अपने ख्यालों में सुधीर इतना मग्न था कि सड़क पर उसे ट्रैफिक दिखी ही नहीं। वो धड़ल्ले से आगे बढ़ता गया। दूसरी तरफ से एक ट्रक आई और उसे रौंदते हुए निकल गई। टाइपराइटर अंकल को टाइपराइटर तो मिली, जॉब भी मिल गया, पर एक सच्चा दोस्त जो पिता की तरह एक मजबूत दीवार बनकर हमेशा खड़ा था, उसका भी साथ आज छूट गया। इसीलिए टाइपराइटर अंकल टाइपराइटर को अपने जान से भी अधिक प्रेम करते थे और उसका ख्याल रखते थे, और इसीलिए सब लोग उन्हें टाइपराइटर अंकल कहते थे। उनके टाइपराइटर के बारे में एक और अफवाह कहें या सच पता नहीं, पर थी तो जरूर। लोग कहते हैं उस टाइपराइटर में आज भी उस दोस्त की आत्मा रहती है। टाइपराइटर अंकल आज भी उससे अकेले में बातें करते हैं, हालांकि किसी ने सामने से अभी तक देखा नहीं है। और कहते हैं ना, खाली दिमाग शैतान का घर होता है। पंकज और उसके दोस्त के दिमाग में एक शैतानी चली। आज शाम उस टाइपराइटर को चुराकर रात भर के लिए अपने पास रखते हैं। देखते हैं कि क्या होता है। टाइपराइटर में आत्मा ऐसा कुछ होता है नहीं, पर आज रात दूध का दूध, पानी का पानी हो ही जाएगा। प्लान के मुताबिक टाइपराइटर अंकल संध्या आरती में सोसाइटी के मंदिर में चले गए।
इधर पंकज और उसके दोस्त टाइपराइटर को चुराकर सोसाइटी का वॉचमैन जो भी अपने गांव गया हुआ था उसके कमरे में ले जाकर रख दिए। अभी सब वॉचमैन के कमरे में ही थे कि टाइपराइटर के बटन अपने आप ही दबने लगे। कुछ अलग और अजीब तरह की आवाज़ें उस टाइपराइटर से आने लगी। पंकज और उसके दोस्त बहुत ज़्यादा ही डर गए। उन्हें कुछ सूझ नहीं रहा था कि क्या करें अब। आपस में उन्होंने कहा, अभी घर चलते हैं, कल सुबह देखते हैं क्या करना है। जल्दी जल्दी कमरे का दरवाज़ा बंद किया और सब अपने घर चले गए। रात सब सो गए। उन सारे दोस्तों को एक ही समय पर एक ही सपना आया। उस टाइपराइटर से एक आवाज़ आई, मैंने तुम्हारा क्या बिगाड़ा है? मुझे यहाँ क्यों रखा गया है? मुझे मेरे दोस्त के पास जाना है। मैं हाथ जोड़कर विनती कर रहा हूँ, मुझे मेरे दोस्त के पास पहुँचा दो। नींद खुली तो सबके हक्के बक्के गुम हो गए। अगली सुबह पंकज और उसके दोस्त एक दूसरे को अपने सपने के बारे में बताया। वो डरे ही थे। वॉचमैन के कमरे से टाइपराइटर उठाया और टाइपराइटर अंकल के घर चले गए। उन सबके हाथ में टाइपराइटर को देखकर वो अंकल पहली बार क्रोध नहीं किए, बस एक बात कहा, बेटा अभी अंडे हो तो बच्चे बनने की कोशिश क्यों कर रहे हो? कहानी हो गई पूरी। करना आपको क्या है आपको पता है। कमेंट करिए और ज़रूर बताइए आपको ये कहानी टाइपराइटर कैसी लगी। ज़रूर बताइए कमेंट में। इंतज़ार है आपके कमेंट का और ये कार्यक्रम देखने के लिए, पसंद करने के लिए आप सभी का बहुत बहुत धन्यवाद और धन्यवाद।